नमस्कार, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज में आपका स्वागत है। आज हम एक खास दवा होम्योपैथी का अमलोकी नाम के दवा है, उसी के बारे में हम खास वीडियो लेकर आए हैं। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो आंवले के गुण से वो अनभिज्ञ होगा, वो जानकारी नहीं रखता होगा। इस देश में आंवला भरपूर मात्रा में प्रयोग किया जाता है। लोग चटनी के रूप में, त्रिफला के रूप में, मुराबा के रूप में प्रयोग करते हैं। कभी कभी होता है कि सीजन ऑफ होने के बाद में आपको आंवला कहीं मिलना मुश्किल हो जाता है। एवं सालों भर तो आंवला मिलता है, त्रिफला के रूप में हरे बहेरा आंवला का प्रयोग करते हैं। लेकिन कुछ लोगों को उसका स्वाद अप्रिय लगता है, इजी रूप में नहीं मिलता है, फाँकनी पड़ती है। आप लोगों को तकलीफ यदि आयुर्वेदिक दवा से है, आयुर्वेदिक दवा आप खाना नहीं चाहते हैं, तो आंवले के ये आपको अमलोकी दवा जो है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। अमलोकी होम्योपैथिक मदर टिंचर, ये होम्योपैथी के किसी भी स्टोर पर आपको आसानी से उपलब्ध रहता है। आप इसे कहीं से भी खरीद सकते हैं। अमलोकी सेवन करने का विधि है, यदि बड़े हैं, एडल्ट हैं, वयस्क हैं, तो 10 बूंद की मात्रा में 10 बूंद 1 कप पानी में दिन में 3 बार खाना खाने के बाद लेनी चाहिए। इससे आपको फ़ायदा होगा कि आपको कफ जो होता होगा, आसानी से यदि आपका कफ नहीं निकल रहा है तो वो कफ घुलाकर निकाल देता है। इस तरह से अस्थमा के मरीज, अन्य कोई भी खांसी के, दमा का, जिनका खांसी ठीक नहीं हो रहा है, क्रोनिक बना रहता है, तो उन लोगों के लिए ये होम्योपैथिक मदर टिंचर लेना काफ़ी आसान है और बहुत ही कारगर रहता है। हम क्रोनिक और कोई भी, आपको क्रोनिक हो या एक्यूट हो, किसी भी तरह का खांसी क्यों ना हो, अमलोकी का प्रयोग हम किए हैं तो मुझे बहुत सफलता मिली है। यदि आपको विटामिन सी, शरीर में अगर विटामिन सी की कमी रहती है, तो आप उसके जगह पर ये अमलोकी होम्योपैथिक मदर टिंचर का प्रयोग करके इसका लाभ उठा सकते हैं। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। यदि आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना प्रतिक्रिया अवश्य डालें। और मेरे चैनल को लगातार बढ़ाने के लिए आप लाइक या डिसलाइक कुछ भी करें तो मेरा चैनल और आपका लोकप्रिय चैनल अवश्य बढ़ता जाएगा। तो आपको आंवला अगर आप सेवन करना चाहते हैं, यदि आंवला का आपको स्वाद पसंद नहीं है, आप उसने फेरे में नहीं पड़ना चाहते कि आंवला कहाँ से आएगा, तो आप आंवला का मदर टिंचर 100 ml घर पर रखिए और उसे 10 बूंद, बड़े बच्चे के लिए 10 बूंद और छोटों के लिए 5 बूंद दिन में 3 बार खिलाएंगे तो उसे आँखों का रोशनी और स्किन, भूख लगना, गैस की समस्या, कब्ज, असमय सफ़ेद केस होना, जो लोग बहुत कम उम्र में जिनके केस पक जाते हैं उनके लिए भी बहुत कारगर है। तो आप आंवला का आप सेवन करना चाहते हैं तो आप करके देख सकते हैं। और आपको खांसी भी, किसी भी तरह का खांसी हो, नहीं ठीक हो रहा हो, आप टीबी के दवाई क्यों नहीं ले रहे हैं, अन्य कोई भी आपको बीमारी का आप इलाज करा रहे हैं, चाहे एलोपैथी क्यों नहीं ले रहे हैं, उसके साथ में आप इसका सेवन आसानी से कर सकते हैं। इसे बहुत फायदा होने वाला है। अमलोकी दवा का प्रयोग करने से आदमी की आयु बढ़ती है और स्किन में ग्लेजिंग आता है, और विटामिन सी के वजह से आपका स्किन हमेशा अच्छा स्वस्थ बना रहता है। तो आपको यह दवा किसी भी होम्योपैथिक मदर टिंचर कहीं से भी, किसी भी दुकान से आप लेकर इसका सेवन कर सकते हैं। तो होम्योपैथिक दवा विशेषकर जाड़े के दिनों में इसका उपयोग बढ़ जाता है। यदि खांसी आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, खांसी आपका तमाम तरह की चिकित्सा लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है,
तो आपके लिए बेहतर ये दवा हो सकता है। हम बहुत सारे मरीज को देखे हैं कि खांसते खांसते तंग आ जाते हैं, कफ उनका नहीं निकल पाता है, वो तरह तरह के दवा लेते हैं और उससे साइड इफ़ेक्ट भी हुआ करता है। इस दवा का साइड इफ़ेक्ट आपको बिल्कुल नज़र नहीं आएगा, तो आप क्यों नहीं आप होम्योपैथिक मदर टिंचर का आप प्रयोग करना चाहेंगे। एक बार फिर आप स्क्रीन पर देख लीजिए, ये अमलोकी क्यू यानी मदर टिंचर अमलोकी आपको आसानी से मिल जाता है। अगर नहीं मिले दवा तो आप ऑर्डर करके मंगा सकते हैं। तो खांसी के लिए, दमा के लिए और किसी भी सांस संबंधी बीमारी अथवा आपको रेजिस्टेंस पावर कम है, आपको बार बार जुकाम खांसी हो जाता है, तो एक बार इसका प्रयोग करके देखिए, आपको खांसी जुकाम बार बार नहीं होगा, आपको बहुत इससे फ़ायदा होगा। केस अगर आपको थोड़ा थोड़ा झड़ रहा है, इसमें भी आपको काम आएगा ये दवा। आँखों की रोशनी बढ़ा देता है और आपको हमेशा विटामिन सी मिलने की वजह से स्किन संबंधी कोई शिकायत नहीं होगी और हर तरह से आपको आँख, कान, पेट, लीवर सारे पर इसका अच्छा असर होता है। आप च्यवनप्राश च्यवनप्राश में आंवला प्रमुख होता है, तो यदि आप च्यवनप्राश नहीं खाना चाहते हैं और जिनको च्यवनप्राश खाने की आदत नहीं है, तो आप इसका प्रयोग करके आप देखिए। ये होम्योपैथिक मदर टिंचर आंवले से बनी है। आप आंवले का सेवन नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मदर टिंचर का सेवन कीजिए और इसे सेवन करके आपको क्या क्या बेनिफिट हो रहा है, क्या फ़ायदा हो रहा है, आप उसे कमेंट बॉक्स में आप प्रतिक्रिया अवश्य दीजिएगा। आपके कमेंट का हमेशा मुझे इंतज़ार रहता है। यदि आपको तत्काल हम जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो इसके लिए सॉरी है, लेकिन कभी ना कभी जैसे ही मौका मिलेगा आपके कमेंट का जवाब अवश्य दिया जाएगा। अब तो हम ये आप आंवले का सेवन अवश्य कराइए। इससे आपके बच्चे का स्वास्थ्य, लिवर, आँख, कान, पेट, सारे हार्ट, सारे फंक्शन को ठीक रखता है और विशेष करके खांसी और दमा के मरीज के लिए तो कहना ही नहीं है। खांसी और दमा केस से संबंधित आपको पकने झड़ने का कंप्लेन रहता है, तो इसका आपको प्रयोग करके देखनी चाहिए। बहुत ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी। इसमें बहुत ही ये दवा कारगर है। अमलोकी का अध्ययन आप किसी दूसरे पुस्तक से आप कर सकते हैं, आपको जानकारी बहुत अच्छा लगेगा। तो बस आज की जानकारी इतना ही। मैं आशा करता हूं कि अमलोकी पर जो आंवले से दवा बनी रहती है होम्योपैथिक मदर टिंचर में, आज आपको जानकारी लेने के बाद में, मेरे यूट्यूब चैनल को देखने के बाद में, इसके आपको क्लिनिक में और व्यक्तिगत जीवन में इसका प्रयोग बढ़ जानी चाहिए, मैं ऐसा आशा करता हूं। इसी के साथ मैं आपके यूट्यूब चैनल से विदा लेना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।